असलम ये है टी एन एन टी वी वादी कोटा में मौसम सरमा में पड़ने वाली बारिशों और बर्फबारी के मुस्बत असरात मौसम बाहर में दिखाई देने लगे सालों से खुशक जमीन पर बारिश की बूंदे पड़ी तो जमीन पर खूबसूरत फूल खिलने से जमीन दिलकश नजारे पेश करने लगी वादी कोटा और गिरदानवा में मौसम सरमा में पड़ने वाली बारिश और बर्फबारी के मुस्बत असरात सामने आने लगे तवील खुश साली का सामना करने वाली जमीन खूबसूरत फूल उगलने लगी फूलों की खुशबू ऐसी सारा इलाका महक उठा है खुश्क साली के बायस बंजर हो जाने वाली जमीन आरोप खिलने वाले फूल देख पहले इलाका के चेहरों पर भी रौनक लोट आई है कोयटा के नवाही इलाके दश्त में फूल खिलने से हर मंजर दिलकश बन गया है खूबसूरत मनाजर ऐसी लुत्फ़ अंदोज होने के लिए लोग दूर दूर से दश्त की जानब आने लगे हैं इस मौके पर एक शहरी का कहना था कि काफी अरसे के बाद हमारे इलाके में काफी बर्फबारी और बारिश हुई अलहमदुल्ला अल्लाह की फसल ऐसी काफी आबादी हुई हमारे जानवर हमारे फसल भी बहुत अच्छी हुए हमारे दरख्तों को भी बड़ा फायदा पहुँचा है हमारी जमीन के जो पानी है उसका भी सतह ऊपर आ गया है देखते रहे मजीद खबरें और एक्सक्लूसिव रिपोर्ट A groundbreaking endeavor by Lotus Properties.